तो गाइज़ आप लोगों ने जो पहले देखा था, मेरे लव बर्ड्स ने 5 अंडा दिए थे, उसमें से 4 अंडा तो फूट गया, लेकिन उसमें से बस 2 ही बच्चे निकले थे। लेकिन एक उसमें से जो बच्चा था वो इस बच्चे के साथ पैर के साथ जो जुड़ा हुआ था, ठीक है, एक धागे के साथ जुड़ा हुआ था। तो वो उसका माँ उसको खाना नहीं खिला रही थी, इसलिए एक बच्चा तो गाइस पास आउट हो गया। तो एक बच्चे का कीमत 500, 550, 600 रुपये होता है। तो और ये बच्चा ही सर्वाइव कर पाया है, इसको मैंने हाथ से खिलाया, ठीक उसके बाद ही ये सर्वाइव कर पाया है।